नमस्ते दोस्तों, एक्सेलेंट ऑनलाइन लर्निंग में आपका स्वागत है। आज दोस्तों सब्जेक्ट इंग्लिश 12th क्लास का बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक जो कि एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, पोएट्री सेक्शन का है। स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो, बहुत ही फेमस कविता है जो कि बार बार लगातार एग्जाम में पूछा जाता है 12th लेवल के लिए। तो आज इसका समरी जानेंगे, समरी सारांश जानेंगे इस कविता में क्या है, क्या भाव है। तो स्वीटेस्ट लव आई डू नॉट गो इज ए ब्यूटीफुल एंड इंटरेस्टिंग पोएम। स्वीटेस्ट लव डू नॉट गो एक सुंदर और रोचक कविता है। इट हैज बीन कंपोज्ड बाय जॉन डन, ये जॉन डन के द्वारा लिखा गया। ही वॉज बॉर्न इन लंदन, उनका जन्म लंदन में हुआ था। इन 1572 1572 में, एंड डाइड इन 1631, और मृत्यु हुआ था 1631 में। इन दिस पोएम द पोएट टेल्स हिज लवर, इस कविता में कवि अपने प्रेमिका को कुछ कहते हैं। दैट ही इज नॉट गोइंग अवे, वो दूर नहीं जा रहा है। बिकॉज ही डज नॉट लव हर, मतलब उनका कहना है वो कहीं जा रहा होता है और उनका कहना है कि वो दूर इस वजह से नहीं जा रहा है कि उनसे प्रेम नहीं करता है या मरने के लिए जा रहा है। आगे देखिए दोस्तों, ही डज नॉट लव हर और बिकॉज ही इज गोइंग टू डाई, यानी वो मतलब किसी और कारण से घर से दूर जा रहा है। ही जस्ट लिविंग फॉर ए शॉर्ट टाइम, और वो बहुत कम क्षणों के लिए घर से दूर जा रहा है और बाद में वापस आ जाएगा। एंड विल कम बैक सून, और बहुत जल्दी वापस आ जाएंगे। ही आस्क हर नॉट टू बी सैड और कराए, कभी अपने प्रेमिका को आगे कहते हैं कि उसको उदास नहीं होना है और ना ही रोना है। ही सेज दैट इवन डेथ इज नॉट स्ट्रोंगर देन देयर लव, उनका कहना है कि मृत्यु उनके प्रेम से ज़्यादा मजबूत नहीं है, उनका प्रेम ज़्यादा मजबूत है। ही वॉन्ट्स हर टू बी स्ट्रॉन्ग एंड बिलीव दैट लव विल कीप देम कनेक्टेड, कभी अपनी प्रेमिका को चाहते हैं कि वो मजबूत हो जाए और ये विश्वास दिलाता है कि हम कभी कहीं भी चले जाएं, कितना भी जुदा हो जाए, हम दोनों आपस में जुड़े रहेंगे, क्योंकि हमारा प्रेम क्या है, मजबूत है, स्ट्रॉन्ग है। नो मैटर हाउ फार दे आर, चाहे हम दोनों के बीच कितनी भी दूरी हो जाए। फाइनली ही सेज दैट ट्रू लवर्स कैन नेवर बी पार्टेड, फाइनली कवि का ये कहना है कि जो सच्चे प्रेमी होते हैं वो कभी भी अलग नहीं होते हैं, किसी भी सिचुएशंस में अलग नहीं होते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों आपको समझ में आया होगा। थैंक यू।